जब सुबह उठो, नींद खुले, बिना कुल्ला, बिना ब्रश करे, एक बड़ा टुकड़ा हल्दी, एक छोटा टुकड़ा अदरक और 10 कड़ी पत्ते चबाओ सुबह सुबह, खाली पेट, बिना कुल्ला, बिना ब्रश करे। कच्चा कच्चा नहीं, कच्चा खा सकते, उसको थोड़ा सा कूट लो, काढ़ा बना के पी लो। काढ़ा बना, लेकिन ये खाना कैसे और काढ़ा कैसे पीना? उकड़ू बैठ के, ऐसे बैठ के नहीं पीना। तो उकड़ू बैठ के आपने अदरक, हल्दी और कड़ी पत्ता चबाना है। उसके ऊपर से गरम गरम पानी पी लो थोड़ा सा, अगर काढ़ा नहीं बना तो गरम पानी पी लो, उकड़ू बैठ के। सबसे पहला काम क्या होगा, विद इन